अस्सलामुअलैकुम। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी क्रिस्पी चिकन पॉकेट पराठा की रेसिपी। आप इसको एज अ स्नैक भी सर्व कर सकते हैं। आजकल रमज़ान है, आप इसको इफ्तार में ट्राई करें। मुझे उम्मीद है आपके घर में सब इसको बहुत पसंद करेंगे। इस रेसिपी की ख़ास बात यह है कि इस पराठे को बनाने के लिए आपको आटा गूंदने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। ये पराठे लिक्विड डो से बनेंगे। फर्स्ट स्टेप में मैंने चिकन की फिलिंग तैयार की थी। एक पैन में आपने 5 चम्मच ऑयल के डालने हैं। अब आधा किलो मैंने बोनलेस चिकन शामिल किया था। 7 से 8 मिनट के लिए आपने चिकन को फ्राई करना है। जब चिकन का कलर गोल्डन हो जाएगा तो आपने इसमें 2 चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट शामिल करना है। अदरक और लहसुन को आपने 3 से 4 मिनट तक ऑयल में फ्राई करना है ताकि इसका कलर गोल्डन हो जाए। 1 कप मैंने फुल मलाई वाला दही शामिल किया है। मसाले में शामिल है 1 चम्मच साबुत ज़ीरा, 1 चम्मच मोटा कुटा हुआ साबुत धनिया, 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच कुटी हुई काली मिर्च, 1 चम्मच कुटा हुआ गरम मसाला पाउडर। साबुत धनिया और काली मिर्चों को आपने खुद घर में मोटा मोटा पीस लेना है। चिकन को आपने ढक्कन के साथ कवर करके 25 मिनट के लिए रख देना है ताकि ये अच्छे से गल जाए। जब चिकन पक जाएगा तब आपने इसमें आधा कप क्रीम का शामिल करना है। शिमला मिर्च को आपने क्यूब्स में कट कर लेना है। 1 अदद मैंने शिमला मिर्च शामिल की थी और आधा मैंने प्याज शामिल किया है। अब आपने 4 मिनट के लिए इन वेजिटेबल्स को चिकन के साथ पकाना है। आप चिकन में अपनी पसंद की कोई भी वेजिटेबल शामिल कर सकते हैं। क्रीम शामिल करने की वजह से इस चिकन का टेक्सचर बहुत ही क्रीमी बना था। अगर आपको क्रीम पसंद नहीं है तो आप इसमें चीज़ शामिल कर सकते हैं। अब आपने चूल्हे को बंद कर देना है क्योंकि अगर आपने इसको ज़्यादा पकाया तो ये सारी क्रीम ड्राई हो जाएगी। आप इस चिकन को जब खाएंगे तो आपको लगेगा कि इसमें वाइट सॉस है। अब आपने इसमें 1 चम्मच कुटी हुई काली मिर्चें शामिल करनी हैं। पराठे की डो बनाने के लिए मैंने 1 अदद अंडा लिया है। 1 कप आपने दूध शामिल करना है। 1.5 कप मैंने मैदा डाला है। आधा कप मैंने पानी का शामिल किया था। 1 चम्मच आपने नमक डालना है। 1 चम्मच आप इसमें ऑयल का शामिल करें। अब आपने हैंड बीटर की मदद से इसको अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना बने। ये मिक्सचर रनी होना चाहिए। अब मैं आपको इसका टेक्सचर चेक करवाती हूँ। 15 मिनट का आपने इस मिक्सचर को स्टे देना है। अब आपने नॉन स्टिक पैन को ऑयल से ग्रीस करना है। तवा जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो आपने चूल्हे की आंच को आहिस्ता कर देना है। एक पराठा बनाने के लिए मैंने 1 फेंटा लिक्विड डो का इस्तेमाल किया है। 2 मिनट के बाद आपने पराठे की साइड को चेंज करना है। अगर चूल्हा तेज़ होगा तो ये पराठे जल सकते हैं। जब आप मिक्सचर को तवे पे डालेंगे तो फेंटे की मदद से आप इसको गोल शेप भी दे सकते हैं। हल्के हाथ से आपने फेंटे को गोल गोल घुमाना है। इस तरह से ये आपका पराठा गोल बनेगा। अगर आपसे ये पराठा गोल नहीं बनता तब भी इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है क्योंकि लास्ट स्टेप में जब आप इसको फोल्ड करेंगे तो ये पॉकेट बन जाएगा। चिकन की फिलिंग को आपने पंखे की हवा के नीचे रख के अच्छे से ठंडा कर लेना है। पराठे के सेंटर में आपने 3 चम्मच चिकन की फिलिंग ऐड करनी है। अब आपने पराठे को एक साइड से फोल्ड करना है। हाफ़ टी स्पून आपने इस पे मैदे का पेस्ट लगाना है। 2 चम्मच मैदे को मैंने 1 चम्मच पानी के अंदर डिज़ोल्व किया था। जब आप इस पेस्ट को अप्लाई करेंगे तो ये पॉकेट्स खुलेंगी नहीं। आपने इस पॉकेट को दोनों तरफ से अच्छी तरह से फोल्ड करना है ताकि ये अच्छे से सील हो जाए। अगर आपने इसको सही से सील नहीं किया तो ये ऑयल में फ्राई करते हुए खुल सकती हैं। इन पॉकेट्स को आपने 5 मिनट के लिए प्लेट में रख देना है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर करें। अब आपने तवे पे 4 चम्मच ऑयल के डालने हैं। 1.5 कप मैदे से मैंने ये 5 अदद पॉकेट पराठे रेडी किए थे। 3 मिनट के बाद आपने इसकी साइड को चेंज करना है। ऑयल में फ्राई करने की वजह से ये पॉकेट पराठे काफ़ी क्रिस्पी बनेंगे। मीडियम फ्लेम पे आपने इनको फ्राई करना है ताकि इनका कलर गोल्डन हो जाए।
ये चिकन पॉकेट पराठे आप बच्चों को लंच बॉक्स में बनाकर दे सकते हैं। आप इनको चाय के साथ एज अ स्नैक सर्व कर सकते हैं। आप इफ्तार में इन चिकन पॉकेट पराठास को अपने घर वालों को बना कर दें। मुझे उम्मीद है आपके घर में सब इनको बहुत पसंद करेंगे। अब मैं आपको ये चिकन पॉकेट पराठा अंदर से चेक करवाती हूँ। आप सर्व करने से पहले इसको सेंटर से कट भी कर सकते हैं। इस पराठे की चिकन की फिलिंग लाजवाब बनी थी। क्रीम और दही शामिल करने की वजह से ये चिकन बहुत ज़्यादा जूसी बना था। आप एक बार इसको खाएंगे तो आपका दिल करेगा कि आप इसको बार बार बनाएं। आपने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि आपको ये पॉकेट पराठे कैसे लगे हैं। टेक केयर एंड स्टे ट्यून्ड।